मित्रों नमस्कार। आज हम आपको सूखी खांसी की होम रेमेडी बताते हैं। जब तक खांसी रहे सेव पर काली मिर्च और मिश्री डालकर खाते रहें। गले में खरखरी चलकर आने वाली और बार बार उठने वाली खांसी में लाभ होता है। नंबर 2, मीठा सेव प्रतिदिन खाते रहने से भी सूखी खांसी में लाभ होता है। धन्यवाद।